કેમ છો મિત્રો યુટ્યુબ ચેનલ પર આપનું સ્વાગત છે મિત્રો આ વિડીયોમાં આપણે ધોરણ છ ના હિન્દી વિષયના જે દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા બે હજાર પચીસ નો મોસ્ટ આઈએમપી પ્રશ્ન પત્રના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનનો અભ્યાસ કરીશું ધોરણ છ ના જે હિન્દી વિષયના જે દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષાના દરેક વિષયના આઈએમપી પ્રશ્નપત્રના વિડીયો અને પીડીએફ માટેની લિંક નીચે તમને ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપેલ છે તો ચાલો આપણે શરૂ કરીએ ધોરણ છ ના હિન્દી વિષયના જે દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષાનો મોસ્ટ આઈએમપી પેપર પ્રશ્ન એક નિમ્નલિખિત પંક્તિઓ કે ભાવાર્થ અપને શબ્દો મેં લીખીએ મેં સે કિન્હી દો જેમના ગુણ આઠ

तेना प्रश्न बी प्रश्न के उत्तर लिखिए कोई दो जमुना गुण बे नंबर एक आप इधर से क्या प्रार्थना ईश्वर से क्या प्रार्थना करते हैं हम ईश्वर से देश की शांति और समृद्धि की प्रार्थना करते हैं नंबर बी किन उपकरणों के माध्यम से संदेशा व्यवहार को हो सकता है टेलीफोन मोबाइल फैक्स जैसे उपकरणों के माध्यम से संदेशा व्यवहार हो सकता है नंबर त्रन वसुधा शब्द का अर्थ लिखिए धरती प्रश्न बे ए सही वाक्य चुनकर वाक्य फिर से लिखिए जमुना गुण बे नंबर एक समय के साथ चलने से हम दुनिया में यश पाए के नंबर बे नेपोलियन ने लड़की को कितने सिक्के दिए तीन सिक्के प्रश्न बी प्रश्नों के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए जमुना गुण चार नंबर एक नेपोलियन की जगह आप होते तो क्या करते तो तेमनों जवाब अल नंबर बे कंप्यूटर और इंटरनेट से हमें क्या लाभ हुई है प्रश्न नंबर सी प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए जमुना गुण छ नंबर ए आप अपने मित्र के साथ कैसा व्यवहार करते हैं नंबर 2 वैज्ञानिक खोज वरदान या श्राप आपके विचार लिखिए तो તેમનો જવાબ પણ અહીં આપેલા છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો નંબર 3 તેલિયો की जगह आप होते तो क्या करते प्रश्न 3 निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ देखकर वाक्य में प्रयोग करके लिखिए किन्हीं तीन जिनमें गुंछा नंबर 1 कहाँ सुनी होना वाद विवाद होना सीट पर बैठने के लिए दो यात्रियों में कहाँ सुनी होने लगी नंबर बी। नाक में दम करना बहुत परेशान करना बहुत दिनों से स्कूल बंद होने के कारण बच्चों ने घर वालों की नाक में दम कर रखा है नंबर त्र। पैरों तले जमीन खिसक जाना आघात लगना जब यात्री को मालूम हुआ कि जेब से बटुआ गायब हुआ है तो उसके पैरों तले जमीन खिस गई नंबर चार रॉब झाड़ना प्रभाव दिखाना उस गरीब आदमी पर क्यों रोब झाड़ रहे हो प्रश्न नंबर चार नीचे दिए चित्र के आधार पर आठ से दस वाक्य लिखे जमुना गुण ये तमने दस वाक्य पेला छे दीवान खंड का चित्र है चित्र में एक लड़की कंप्यूटर पर काम करती दिख रही है दीवान खंड में एक एसी और पंखा दिखाई दे रहा है वह एक अलमारी में बहुत सारी चीजें पड़ी हुई दिखाई दे रही है अलमारी के नजदीक एक टेलीफोन टेलीविजन है टेलीविजन नजदीक एक टेबल लैंप है यह दीवान खंड में एक खिड़की भी है कोई इंसान टेलीविजन देखता हुआ मालूम पड़ रहा है चित्र में एक सोफा और फ्रिज दिखाई दे रहा है दीवार पर एक घड़ी भी दिखाई दे रही है प्रश्न नंबर पांच चित्र के आधार पर कहानी लिखिए जमना गुण अं चित्र पर थी कहानी लखवानी है सच्चे मित्र जो कहानी आपे तमाम आपेली है जैसे तेरी नोटबुक में सारा अक्षरे लखी सको ત્યાર પછી છે પ્રશ્ન નંબર છ દીએ દીએ પરિચ્છેદ કા માતૃભાષામાં અનુવાદ કરે લીખીએ જેમના ગુણ છ આજે પહેલો દિવસ છે તે હજુ સુધી કેમ નથી આવ્યો શું ઘર છોડ્યા ને એક કલાક થઈ ગયો છે હા પરીક્ષા શરૂ થયાને દસ મિનિટથી વધુ સમય થઈ ગયો છે જાણકારી મેળવો ભાઈ તે તો પહેલા નંબરથી પાસ થવા વાળામાંથી છે પ્રશ્ન નંબર સાત निम्नलिखित शब्दों का लिंग परिवर्तन करके उसका वाक्य में प्रयोग करके लिखिए कोई पाँच जमना गुण पाँच नंबर एक पंडित पंडिताइन नंबर बे शेर शेरनी नंबर त्रीन अध्यापक अध्यापिका नंबर चार मोर मोरनी नंबर पाँच लड़का लड़की नंबर छः दादा दादी प्रश्न आठ ए प्रश्न के उत्तर संक्षिप्त में लिखिए कोई चार जमना गुण चार नंबर एक आपके स्कूल जहाँ है उस इलाके का पिन कोड लिखिए थ्री नाइन फाइव सिक्स नंबर टू डाक घर को मातृभाषा में क्या कहते हैं टपाल खाता कचहरी ने पोस्ट ऑफिस नंबर तीन आपके घर डाक ले देने कौन आता है हमारे घर डाक देने डाकिया आता है नंबर चार अभियान शब्द का अर्थ लिखिए किसी विशेष उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए जाने वाली योजनाबद्ध गतिविधियों की श्रृंखला नंबर पाँच पत्र के अंत में क्या लिखा जाता है पत्र लिखने वाले का नाम और होद्दा लिखा जाता है तार पची आग प्रश्न जो है बी प्रश्नों के उत्तर लिखिए कोई तीन जमना गुण त्रन नंबर एक पुस्तक पढ़ने के क्या लाभ होते हैं पुस्तक पढ़ने से हमारे ज्ञान की वृद्धि होती है नंबर बी आप अपना पता लिखिए सेवन फाइव संगना सोसाइटी नहनावरा छा सूरत गुजरात नंबर थ्री पत्र लिखकर आप पत्र क्या डालो के पत्र लिखकर मैं पत्र लेटर बॉक्स में डालूँगा नंबर चार पुस्तक हमारी मित्र इकाई का प्रकार कौन सा है पुस्तक हमारी मित्र इकाई का इका प्रकार पत्र है प्रश्न नंबर नौ निम्नलिखित वाक्यों में उचित स्थान पर विराम चिन्ह लगाकर वाक्य फिर से लिखिए जो नंबर एक नेपोलियन उसे ढूंढने के लिए इधर उधर दौड़ रहा था पूर्ण विराम नंबर बे क्या आप मुझे अपने हस्ताक्षर देंगे प्रश्न नंबर त्र गांधी जी सत्य और अहिंसा के पुजारी थे पूर्ण विराम नंबर चार अरे उद्गर्जन तुम्हारा त्याग ही सच्चा आभूषण है पूर्ण विराम प्रश्न नंबर दस निम्नलिखित कहावत का अर्थ देकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए कोई चार जमना गुण चार नंबर एक जो गरजते हैं वो बरसते नहीं जो डिंग मारते हैं वे काम नहीं कर सकते नंबर बे जैसे करने वैसे भरने जो जैसा करता है उसे इसी उसी के अनुसार फल भुगतना पड़ता है नंबर त्र आसमान से गिरा खजूर में अटका एक के बाद एक विपत्ति में फंसना नंबर चार अक्कल बड़ी या शरीर बड़ा होने की अपेक्षा अक्कल बड़ी होती है नंबर पाँच आए थे हरि भजन को ओटन लगे कंपास अच्छा काम छोड़कर महत्वहीन काम में लग जाना प्रश्न नंबर 11 निम्नलिखित विषय पर निबंध लिखिए कोई एक जमुना गुण आठ मेरा प्रिय मित्र जे निबंध है आपेलो चार इतना नंबर बे मेरा यादगार प्रवास મુલાકાત છે પ્રશ્ન નંબર બાર દે ગે પરિસ્થિતિઓ કે આધાર પર કિસી એક પરિસ્થિતિ પર લીખીએ જેમના ચાર જે પરિસ્થિતિ આપેલી છે તે પરિસ્થિતિ ઉપર તમારે શબ્દો લખવાના રહેશે જે અહીં તમને આપેલા છે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા પ્રશ્નપત્રના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોની જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે